राम राम जी सारे ना सब ठीक हो गया ठीक है। और मैं बना दी चाय टाइम 6:30 का दिखदा है कोने ये देखो क्या बना रहे हैं और सामने काटने लग रही थी और दाल दूध काट लिया भाई सारा काम कर लिया वैसा तो सामने गिरनी रह रही है एक बार और गिर दूँगी अल्ले छिक लेंगी फिर बाहर पहनने आ गए। और मौसम हो रहा ख़राब बिल्कुल वही बारिश आ रही थी थोड़ी थोड़ी मैं धार काट के ले आई जो पल्ली उड़ा गई माँ कदे घनी आज फिर जल्दी मैं काट के ले आई वहाँ फिर कदे मुश्किल हो जाए ज़्यादा बूंदा जी तो फिर धार बन निकलेगी तो वही चाय बना लिया और फिर पी लेंगे। आज मैंने खट्टा बना ली चाय देखो वही मौसम बखत्ता बना ली भाई चाय नहीं लेट बनाया इसका दादा लेट उठे नहीं तो लेट आज जल्दी उठ रहे हैं तो इस करके वहाँ बना दिया चाय तो भाई फैमिली चाय पी लो सवेरे 6:30 बजे की। और ये बूंद आने लग रही है थोड़ी थोड़ी और रिंग बना छत्ती फूकती भाई उसने सच में जमायत कर रखी उसने तो बंद बोलता है क्या करेंगे के सानी गेड़ू है चाबी है चाबी कौन पीने देंदी डटेगी गेड़ रखी है खा ली ना चाट वाली जय तरेंगे आई रुक गए का टाइम हो गया है गोबर गाबर गेड़ आई हूँ टिया राम राम कर दे टिया ये टिया राम राम कर दे अपनी फैमिली में। अरे देखो भाई इतना चिक्कड़ हो जाए बखत्ता बंदा भाई 5 बजे बंदी थी दार दूर भीतरे काटी चिक्कड़ तो होएगा भाई बारिश है कुछ है टिया मेरा प्यारा सा बच्चा। और ये भाई देख लिया इनको रिंग दी रिंग की रिंग ये नाइट पिटेगी एक छोटा सा बच्चा आ रहा था देखो बिल्ली का हो गया भाई खांसी इतनी बूंदी हो रही भाई जमा सांस नहीं आंदा पहला जुकाम तो ठीक हो गया खांसी आने लग गई देखिए कुकुर ऊपर को देखा है भाई तो भाई दूध डरती है माँ कदे बारिश हो जाए रे आ रहा काटूंगी बाद में भाई लाइट चली गई लाइट को नहीं फिर आ रहा काटूंगी बर्तन साफ कर दिए सारे रात वाले भी पड़े थे मैं बताऊँ थी आपने गर्म पानी करके तो इब्रागी भाई रोटी बनाऊंगी और बुआरी काट दूँगी सारा को सफाई करूँगी। मोर बोलने ला रही भाई कसुत्ती डाल के करके छोड़ेंगे रोटी बनाऊंगी भाई सिलेंडर पे क्योंकि बाहर बूंदा जिकदे भी बार बार उठना पड़े फिर चूल्हा आगत है दिक्कत भी हो जी भाई कई बार पटा है बूंदा में 1-2 बूंद लगी भी तेरी कुछ तो पहले जाम हो रही हूँ। अरे भगवान ऐसा किसी के साथ मत कर कदे कुछ 2 महीने वो पूरी कढ़ाई चल रही है भाई मेरी तो जमा सुती जमाया खोल का नुआ देखा नुआ भाई कद को दवाई ले लेकर चल रही दवाई ले काम करने ला रही हूँ। देखो भाई मौसम धूप काट देनी तो शरीर बिल्कुल ठीक हो जाए मेरा मैं तो ये पक्की बात कहूँ लेकिन ये कद काटेगा इसका बेरा कौन बेका दिन का के जड़ है तो बना लिया भाई रोटी हो गया है। और ये मैं संग दोबारा चून लगाया है टिया ए टिया टिया टूटू कौन सुन दी भाई ये तो रिंग थी बाहर गोबर गेड़ी की आई भाई मैं गोबर गेड़ी आई हूँ एक बार था और दस्ताने सुखा दिए भाई बरसीन काटी है गंडासा मुँह काटती है बहुत औखी कटा भाई आली होकर ना चिपका खड़ी हो जाए जमा को सुत्ते गारे हट कर देखो इतनी सेम आ जाए सूख जाएगा फिर और ले आऊँगी जब गेड़ दूँगी आड़ा सूख जाएगा इतना देखो भाई तगार ये भी इनका चून लगाया है और पानी पिया दूँगी फिर इन्हें ए टिया रिंग क्या थी क्यों गया कित रिंग थी तू है गोबर गेड़न जाती मैं क्या रिंग थी तो बाजी आई माँ का देखो ला तो नहीं गई कोई मैस मूस गोबर गेड़ी इतना खाली सानी खाली चानी खाली पानी पियाऊँ इतना पानी खतर रिंग थी क्या पानी ले आऊँ लो पानी ले आऊँ तेरे खतर या रोटी ले रही हूँ भाई एक आज लासी को नहीं चीनी ने प्यान खतर
पानी पीऊगी शायद, पानी पीऊगी यार रिंग थी हमारे डांगर तो बता देंगे सानी गेट दे भाई पानी पिया दो इसे अरे पीले पानी की साई मर थी भाई जै तो रिंग थी मैं दिखी को नहीं इसने पहला तो मैं गोबर गाल जब दो करेंगे फिर रेंगे पीले पानी पीले मेरा गुलगुल गुलगुला पीले पानी पीले फिर खाली सानी और भी देख छोटी सी चिड़िया रोटी खाना ही पीले पीले पानी कौन पींदी मैं हटा दूँ फिर हटा दूँ देखो दो चिड़िया बैठी भाई काली काली छोटी छोटी है देखो कर शांत होकर क्या था सारे दिन करे जाओ तेरा मालिश है सिर की मालिश करे जाओ इस तरह है कितना चैन मिला तेने मेरा काम कौन करना मना है ला चीनी रोटी गेड़िया मुँह पैर है उसकी भी संभाल करनी ज़रूरी है और भाई गाम लिकट गया है ये शांति सी मिली है मना तो ये गाम लिकट है भाई जो माँ चैन सी मिली है आँख सी खुली मेरी तो ये सच में भाई सूरज गला सब कुछ भाई सूरज देवता बिना कुछ नहीं आज का जड़ था भाई ओलिया शायद ही तो आगे तो नहीं भी करे के बेरा पटा है इसका बादल पैट रहे कदे नीले कड़िया नीले हो रहे हैं कड़िया भाई काले हो रहे वो दौड़े हो रहे हैं चीनी बाट देखना आए रही चीनी बाजा रोटी खाओगी अड़े आओगी देखो भाई कुकर चली ऑनलाइन रही कोई पशुआ की कोई इसकी भाई सारी टाइम टू टाइम सारे ने सन्नी वो बेड़नी पड़ा बस करी मैं ये बुरे बैठी रहूँ अड़े आओगे भी तेरे जमा मेरे दो रहे हैं बुरे तो कौन बुलाई मैंने तो चीनी मैंने बुलाई को नहीं बुरे कौन बुलाई मैंने चल चल बाहर चलांगे चल चल बाहर सन देख ली आड़ा ना बैठा जी और तू बैठा था डरा दिया और टिया डरा दी पिंदी नहीं पानी नहीं टिया तो हासिल कर जा है ये भी सोगा कुर्सी पे बैठे बैठे सोगा था बाहर लाई चीनी आज रोटी दे दूँ तेने भाई और बंदा कदे चिक्कड़ में चिक्कड़ हो रहा पूरा हासिल और बैठे बैठे सो रहा था जब गया ही अंदर चीनी बाहर आ जाइए खा करना यार अब तो स्वेटर काट दी भाई मैंने गाम हो रहा है थोड़ा सा गाम ले लिया अरे क्या बैठी दौड़ी अब गर्मी आएगी भी नहीं बैठेंगी देखो भाई सुनहरी फिरन लगी अच्छे से दिखने लगी आज का तारीख होगी भाई आज 19-20 हो गया शायद 14 तारीख की मेघ तक काटन आई जी भाई मेघ ने तो चालू कर दे है तो आ जाएगी भाई इतना एक बिना पड़े है तो बिना तक कम हला ले 14 दिन हुआ और 10 दिन ही है 24-25 दिन पड़े हैं भाई आ जाएगी राम तक और उरे भी चिक्कड़ हो रहा है भाई गर्मी तो कर दी वैसे ही गाम काट दे चल बाहर बीजे खस दे भी सर दुखा भाई यादा खसू जब भी खा ले फिर तो अपने पानी पियाऊंगी बर्तन बातन साफ करने पड़े भी करूँगी आज का टाइप खांसी कौन बोलन देंदी भाई कोई है बोली और लाकड़ी लुकड़ी ले वे रोटी बनावांगे आज चूल्हा पर सिलेंडर पर 2 दिन हो गए बनाती ना वो तो दार का टाइम हो गया भाई दार काटूँगी छोटी टिया बैठी है चाट मैंने भीतर मिला दिया था दार काटूँगी और चाट चूट तर दिया भाई बरसीन काट ले आई हूँ फिर रोटी सब्जी की तैयारी करूँ फिर भाई रोटी सब्जी की तैयारी करूँगी सब्जी में बनाऊँगी दाल आज और चूल्हा पे बनाऊँगी भाई 2 दिन हो गए सिलेंडर में पौंदी ना जैसा नहीं आ रहा कुछ चूल्हा पर सही जैसा आ जाए है तो भाई आज दोपहर 5-6 तो कुछ गाम सा है बढ़िया हो रहा है मौसम देखो भाई आज का जड़ बताया था और आज की वीडियो में इतना ही अगर आपने वीडियो पसंद आई तो लाइक करियो शेयर करियो कमेंट करियो सभी ने मेरी तरफ से राम राम जी।